रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जानवरों की हिफाजत या शिकार करने या खेत की देखभाल करने के मकसद के अलावा सिर्फ शौक के लिए कुत्ता पाले तो रोज़ाना एक किरात यानी ज़ेवरात तोलने का एक वज़न के बराबर उसका सवाब कम होगा। हवाला सही अल बुखारी, हदीस 3324, वॉल्यूम 2, पेज नंबर 409।